Hey guys, welcome back to my channel Ansh in Medico. First of all, I would like to tell you about myself. My name is Ansh Soni. I am from Chhattisgarh, Kundagaon, and I am pursuing my MBBS degree from Kyrgyzstan. Here, I am a student of International School of Medicine (ISM) in Bishkek. So, आज है 12 जनवरी फ्राइडे और आज हमारा शेड्यूल के हिसाब से एक ही क्लास था नॉर्मल फिजियोलॉजी का, जिसमें हमने टेस्ट किया अपना विजन और हियरिंग। तो दिखाता हूँ मैं कि आज हमने क्या क्या किया और कैसे कैसे हमने टेस्ट किया, क्या और क्या क्या चीज़ की हमको ज़रूरत पड़ी और आखिर में क्या हुआ, शुरू में क्या हुआ, मैं सब आज आपको दिखाता हूँ। वीडियो का मोटिव भी यही है कि आपको मैं दिखाऊं कि हमारा क्लास कैसे होता है और यहाँ पे हम क्या क्या करते हैं। तो चलिए मैं आपको अपना क्लास में ले जाता हूँ और दिखाता हूँ कि वहाँ पे क्या क्या हुआ और हमने क्या क्या किया। तो गाइज आज हमारे क्लास में आंखों का टेस्ट होने वाला है। सर क्या लिखा है, पढ़ के बताओ। चलो यू सी, नीचे वाला यू, ऊपर यू, फिर से सी, फिर उल्टा सी, फिर सीधा सी। चश्मा लगेगा आपको? नहीं लगेगा। लगेगा? नहीं लगेगा भाई, लगा हुआ है 0.25। तो ये हमारे लीडर साहब यहाँ पे कुछ करवाते हुए। From 5 meters. So on next page, you have a formula for calculating visual acuity. Visual acuity is monitor. So this is the distance from which the rings are viewed. Yeah. No. So I will send now in our group the picture by which we can identify it. We will make conclusion if he is visual acuity normal or probably he has some myopia or hypermetropy or anything. ये हमको देखना है ये गैप कहाँ कहाँ पे है पूरा आखिरी तक। आज हमारी निगाहों की टेस्टिंग। Estimate 5 meters. This 2 meters. Half quadrant. How do you call this? MBBS स्टूडेंट का यही तो रहता है, गणित नहीं आता। क्वाड्रेंट, हाफ अ माइल। भाई हमको गणित आता है। तो मैं छोड़ दिया ना। You said na this one is 1 meter. 1 and half. From here. One full square and half is 1 meter. You need to estimate 5 meters. One tile and half is of 1 meter. अबे कहाँ जा रही है? नीचे ऊपर। कहाँ भाग रही है, पकड़ उसको। जूम कर पूरा सेकंड लास्ट वाला दिखना चाहिए। पूरा सेकंड टॉप पे ले जा, टॉप पे। ये देख, नीचे ऊपर, टॉप पे ले जा रही है, नीचे ऊपर, लेफ्ट राइट टॉप पे ले जा, टॉप पे लेके जा। बस पकड़े रहा, गिर जाएगा नहीं तो। नीचे
अब बता श्रुति के नाखून कितने बड़े हैं? चुड़ैल जीतते हैं। बोलना क्या दिखाना है? खत्म है आपका। एकदम आखिरी का कोना में क्या लिखा है बता, सबसे नीचे वाला में। आपको दिख रहा है उसके ऊपर? एक मिनट, डॉक्टर कौन है? डॉक्टर कौन है? डॉक्टर कोई नहीं। ये वाला पढ़। लेफ्ट राइट डाउन लेफ्ट अप लेफ्ट, सब गलत। एक बार अप, फिर मैम विजय सेमेस्टर बैक। डाउन राइट, फिर क्या है लेफ्ट। ये इधर इधर लेफ्ट राइट है। राइट। अबे वो तो हटा मारता है। ऊपर है ऊपर। अच्छा हेल्प नहीं करना है ना? क्यों कर रहे हो? उसके Oh, आगे shit. ये इधर इधर टेस्ट करने की चीटिंग करा के पास कर सकते हैं। सही आखिर में भाई मैं आखिरी वाला क्वेश्चन इजी क्वेश्चन पूछूंगा, इजी। ठीक है, ये क्या है? ये बताइए नहीं दिख रहा मुझे। तो ये अब बोलना। बेड पेशेंट। इंग्लिश में बोल, इसको समझ आ रहा है। आप ये लिखित। ओह शिट। ये कोशिश करो। बस बड़ा दिख रहा है, छोटा नहीं दिख रहा है। She has power issue. Minus of her eyes. That's why she can't see. Up only two she can see. Then I said you need to come closer for 1 meter बस and then try again. What is this? Close your one eye. We are checking only one eye. दोनों आए। ऊपर वाला पूछूंगा बस, ठीक है? ऐसे एक पे रखे रहे और एक से देख। ऊपर वाला पूछूंगा। बोलना ये बोलना, ऊपर बोलना। वो भी नहीं दिख रहा देखो। अरे नहीं दिख रहा है तो ठीक है यार। अरे वो कौन सा जबरदस्ती थोड़ी बोलेगी। अबे नीचे वाले पता है, आए नीचे वाले से फाइन करना है। एक हाथ से नहीं दिख रहा। बस 3 तक ही दिख रहा है। मैम यहाँ तक दिख रहा है। अबे अंधी है क्या? सॉरी। अबे आंखें की बटन। हाँ इधर सॉरी। रीचेक रीचेक। नहीं दिखेगा वो। From 1 meter she can she is able to see. बना। मैं सोता तो चली गई। तो गाइस अब हमारा आई टेस्ट होने वाला है। अब देखते हैं हमारा क्या रिजल्ट। दोस्तों वो डॉक्टर है, देखो। पकड़। बढ़ गए यहाँ पढ़ क्या लिखा है? बी। देखो देखो ये डॉक्टर को देखो। पैर पीछे पीछे आँख बंद। चलिए बता। अब ये बता। डाउन, ये बता। डाउन, ये लेफ्ट, ये वाला बता। डाउन, ये वाला। अप, ये वाला। अप, ये अप, ये वाला। राइट, ये अप, ये वाला। ये रुक राइट, ये अप, ये वाला। हाँ, ये वाला। डाउन, ये वाला। ये पूरी लाइन नहीं बे ऐसे मजा नहीं आएगा। ये वाला। अप। कौन मेरा ये वाला। दोनों भी नहीं दिख रहा है। कम ऑन यार मेरे को तो कुछ दिख ही नहीं रहा है। गाइस ये बहन। अभी तक तू रोशनी में बैठ के चल रही थी। चल बता। तेरे शुरू भी नीचे से करूंगा। चल ये बता। बाहर निकाल लेना सीधा। बहन के लिए स्पेशल ऑफर। आउट। बहन मेरे को सच में नहीं दिख रहा है लास्ट वाला लाइन। ए भाई तेरी बहन मेरे को चश्मा। लास्ट वाली लाइन नहीं। वो लाइन किसी को लाइन ये मेरे को दिखी थी है। अरे क्यों मना करे? सुधांशु। What is this? क्या नाम है इसका? बीच में बैठी है इसका? श्वेता साहू। इन्वेस्टिगेट। एक मिनट मुझे कौन बच गई? पास वाली बच गई। कौन बच गई? तुम भी तो बच गई। पास वाली दोनों बच गई। इतना मैं मेहनत करके सबका लिख के लाई हूँ कि लास्ट लाइन किसको नहीं दिख रही है, फर्स्ट किसको नहीं दिख रही है। नहीं तेरे साथ अरे 3 मार्क्स से हूँ मैं, पर वो इधर एवरेज में निकल जाएगा ना।
राइट आई लेफ्ट आई। अरे उसको छोड़, पहले मेरे को लिख, मेरा वाला लिख। मैं तेरा सबसे पहले मैं किसका लिखूं? देख मेरे को कहाँ, मेरा 5 मीटर से मेरे को सेकंड लास्ट तक दिख गया था अच्छे से। तुझे दोनों आई से दिख गया था? दोनों ऐसे दिख गया था मेरे को, वैसे से करता खड़े। राइट आई। तो पहले इसका क्या लिखेंगे? 5 मीटर से को कहाँ तक दिख गया? सेकंड लास्ट। अब मैं झूठ क्या बोलूं अपने सब्सक्राइबर से। तो इसमें क्या लिखना है पहले? 5 कहाँ लिखना है और कहाँ पे क्या लिखना है? तो लास्ट सेकंड दिखेगा ना, पर तेरे को लास्ट लाइन तक देखना है कि कहाँ पे तेरे को जाकर दिख रही है, तभी तेरा सही है। हाँ चल छोड़, ठीक है। तो 4 मीटर में आके मेरे को लास्ट लाइन में दिख जाएगा। बट पता है रूपाली, ये शायद ये वाली रीडिंग भी गलत है। कौन सी वाली? कौन सी वाली क्योंकि रीडिंग देख, गलत है? इसमें ऐसा दिखा रहा है कि अगर 1 तक है, ठीक है 1 तक तो वो नॉर्मल है, बट ये नॉर्मल दिख रहा है देखो। इसका तो अगर अपन 5 से अगर करेंगे से क्लास सेकंड तो 3.33 दिख रही है। अब पता है तू यहाँ पे खड़ा हो, दिखा रूपाली इनको इसको सब दिख रहा है, इनको कोई सी लाइन, सारी लाइन बोला लास्ट सेकंड लास्ट लाइन दिखी इसको। एक मिनट लास्ट लाइन हाँ नहीं दिखी है। यहाँ पे तो मैं तो बोल रहा हूँ थोड़ा लास्ट सा सेकंड लाइन। यहाँ पे क्यों 5 मीटर पे विजिबल था? इसको तो पूरा दिखा नहीं था, 5 मीटर पे लास्ट इसको बोला लास्ट लाइन नहीं दिख रही है इसको। वो दिखा, पर इसने पूरा देखा ना इन्होंने। तो लास्ट लाइन दिखी कितने मीटर पे खड़े हो? अबे मतलब देखने के लिए बता दूंगा, लेकिन एकदम क्लियर नहीं दिखा। हाँ तो वही तो चाहिए। पीछे जा पीछे जा। ना नहीं यहीं से, अबे 4 पे आना। 5 पे तो देखा था। मेरे साथ अन्याय हो रहा है। अब देख, दिखा इसको। ये वाला डाउन, डाउन, अप, ये लेफ्ट, ये ये शायद राइट, ये दो नहीं दिख रहा ना, ये वाला बताओ। राइट। राइट, पूरा क्लियर दिख रहा है देखो। पक्का? अब ये वाला बताओ। अबे तो राइट ही दिख रहा है मेरे को अभी। नहीं, डाउन है वो। ये डाउन है, राइट है वो। राइट राइट, ये थोड़ा सा रखे यहाँ पे। ये राइट है। अबे यहाँ पे अरे इनको लास्ट सेकंड किसी को नहीं दिख रहा है। ये दिख लास्ट तो दिख ही नहीं रहा नहीं दिख रहा क्योंकि अबे एक चीज और अपने को हियरिंग भी करना है। ये दो चिराग को शार्प दिख रहा था? चिराग का भी नहीं है शार्प नजर। नहीं है, नहीं उसका है। भी 4 से आ रहा था ना। हाँ, फिर सेकंड जिसका लेना है श्रुति। ये दो बड़ी मेहनत से। तेरे सरनेम में आर ही आता है ना? सरनेम में पूरा क्यों लिख रही है? तू विक्रम राठौर की भतीजी है ना? तो जानता हूँ रे मैं। कॉटन कॉटन। अब उधर देख, कान इधर रहना चाहिए। अब बोल। और ये अपना ईयर टेस्ट कर रही है डॉक्टर। मेरे को ही नहीं सुनाई दे रहा है। रोल मेरे को तो क्यों देख रहा है? मैं लिपसिंग थोड़ी ना दिखाऊं। तेरे बोलने की बात देख रहा है ना। अबे चुप तो हो जाओ, तुम्हारी आवाज आ रही है। ड्रॉन उधर देख। ग्रोन। अरे क्यों देख रहा है? तू उधर देखना। यार सब्जेक्ट बेकार है, बदलो। अबे तो इनकी अंकी आवाज आ रही है मेरे तू को। बस ध्यान दे। Concentrate on my voice. मैम लिख के भेजती है गेट वेल सून। ओह नो। Silent. Ma'am, they are disturbing so much. How can you perform? मैं तो भी नहीं पता। मैं तो जानते नहीं। क्या तो? ओके। Subject teaching. ग्रोन गलत है। अरे तू आगे मत हट, नहीं लग। ग्रोन क्रॉल है। क्रम्बल। क्या बोली सुन? मैं तो बोला ही। हम साथ साथ बोल। क्या बोल रही है? बोलना क्यों बताओ? ऐसा बोल रही है वो? तो इन लोग अभी बाहर 20 मीटर वाला टेस्ट करने जा रहे हैं। तो मैं देखता हूँ। वो करने बोल रहे थे। सही तो अप्रोच 1 मीटर एंड रिज्यूम द स्टडी बोल रहा है।
हाँ तो 2 बार ही सुनाई नहीं दिया ना, तो 1 मीटर आगे आएगा तो सुनाई दे जाएगा 5 मीटर तक। क्योंकि वो क्रम्बल बोल रहा था। ये प्लीज डोर बंद करें यार। हाइट लिखा, हाइट 20। हाय गाइस, हाय गाइस, आई एम डॉक्टर फॉर टुडेज एक्सपेरिमेंट एंड आई विल। ओके, एक कान में कॉटन है ना, ऐसे घूम ऐसे घूम। योर फेस शुडंट बी वन साइड। हाँ क्या हाई लिखा है? हाई है ना, डिस्टेंस होता है ये। हाइट मतलब हाइट वाला हाइट। बहन तो इसको कहाँ छपरे पे चढ़ाओ? नहीं होगा ना, ऐसे क्या सुनाई देगा? विस्पर नहीं करना है, लाउड वाइस समझ इतनी दूर से दिखेगा ना। चुप रह जाओ यार, आप चुप रह जाओ। ऑरिएट बॉम्बास्टिक। भैरा एक तुम लोग चुप रह जाओ, प्लीज चुप रह जाओ, अब नहीं बोलेगा कोई। बॉम्बास्टिक, बूमिंग, डिक्लेमेटरी, फ्लोरी, आवाज कम कर, फुल वॉइस्ड, आवाज कम कर थोड़ा सा। फर्स्ट ईयर। अबे तू क्यों आ गया? ब्रांडिंग, अरे साइड हटो रे। भाई एक्सपेरिमेंट हो रहा है। दरवाजा बंद कर, दरवाजा बंद कर। अरे दूर से बीच में आ गया भाई तू। तुम लोग ग्रैंडी सब्जेक्ट और एक्सपेरिमेंटर के बीच में दखल बन रहे हो। लॉकेट। हाँ ठीक है। वर्ड ही ऐसे मैं क्या करती हूँ? एक्सपेरिमेंट ओवर। किसी को ट्राई करना है? तो भाई हमारा बहरा नहीं है। भाई और छोटा बह रहा है। चल बोल ना। तो गाइस, आप यहाँ तक आ ही गए हो तो हमारे चैनल अंशुल मेडिको को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। और तो जो भी स्टूडेंट इंडिया से यहाँ बिश्केक में आके पढ़ना चाहता है या फिर ये ISM के बारे में कुछ भी अगर गाइडेंस चाहता है, वो मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे कांटेक्ट कर सकता है, मुझे DM कर सकता है। मेरे से जितना हो पाएगा मैं उसको उसके बारे में उतना बता दूंगा। तो DM करें यहाँ पे। और यहाँ तक आ ही गए हो तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो गाइस। बाय बाय, मिलते हैं अगले व्लॉग में। तब तक के लिए 10 विदान्या।